बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स में मिलने वाली ये कोल्ड कॉफ़ी जिसे आप हज़ारों रुपए ख़र्च करके पीते हैं, घर में बहुत ही बजट फ्रेंडली आप लोग किस तरीके के साथ बना के तैयार कर सकते हैं, आइए मैं बताती हूँ। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूँ फ़िज़ा और वेलकम करती हूँ आपको अपने चैनल परफेक्ट रेसिपीज़ विद फ़िज़ा में। तो आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही ज़बरदस्त सी कोल्ड कॉफ़ी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और इतनी आसान रेसिपी है कि आप लोग अगर पहली दफ़ा भी इसे बना रहे हैं तो आपकी रेसिपी परफेक्ट बनेगी। सबसे पहले आप लोगों ने एक ग्लास ले लेना है, इसके अंदर आप लोगों ने 2 टेबलस्पून कॉफ़ी ऐड कर देनी है। अब आप लोगों ने इसके अंदर चीनी ऐड कर देनी है। अगर आप लोग कॉफ़ी के 2 टेबलस्पून ले रहे हैं तो चीनी उससे डबल जाएगी, यानी कि चीनी आप लोग 4 टेबलस्पून इसके अंदर ऐड करेंगे। पाउडर फॉर्म में चीनी है तो पाउडर फॉर्म में ऐड कर दें, दानेदार चीनी है तो दानेदार ऐड कर दें। नो वरीज़, हम लोगों ने इसको अच्छे से बीट ही करना है। अब आप लोगों ने इसके अंदर घोलता हुआ 2 टेबलस्पून गर्म पानी ऐड कर देना है। तो व्यूवर्स, आप लोगों ने मेजरमेंट देखी, 2 टेबलस्पून कॉफ़ी था, 2 टेबलस्पून ही हम लोगों ने इसके अंदर गरम पानी ऐड किया, लेकिन जो शुगर ऐड की है उसकी क्वांटिटी हम लोगों ने कॉफ़ी और पानी से डबल रखी है। तो बस मेजरमेंट का ख्याल रखते हुए आप लोगों ने इसको अच्छे से मिक्स करते रहना है, ठीक है। अब आप लोग बीटर ले लें। अगर आप लोगों के पास बीटर नहीं है इन केस, तो चम्मच की जो पीछे वाली साइड होती है आप लोग उससे भी इसको अच्छे से बीट कर सकते हैं। और आप लोगों ने फिर इतना बीट करना है कि ये बहुत अच्छी सी जो है ना वो फॉर्म में आ जाए, ठीक है। तो ये बहुत क्रीमी सी हमारी कॉफ़ी बन जाए। तो अगर आप लोग विदाउट बीटर कर रहे हैं तो आप लोगों को डबल टाइम लगेगा। अगर बीटर में मुझे 3 से 4 मिनट लग रहे हैं तो आप लोग को चम्मच की मदद करने से 6 से 7 मिनट इजीली लग जाएंगे। टाइम ज़्यादा लगेगा लेकिन इसके टेक्सचर में, इसके टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा। तो ये देखिए गाइस, 3 से 4 मिनट के बाद हमारी कॉफ़ी की कुछ इस तरीके से कंडीशन है और ये परफेक्ट कंडीशन है। अब आप लोगों ने क्या करना है, इसको अच्छे से प्रेजेंट करना है। सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है कि एक आप लोगों जिसमें आप लोग इसको डिश आउट करना चाह रहे हैं, कोई ग्लास है, आप लोग कोई फैंसी सा ग्लास ले लें। मेरे पास ये था तो मैंने इसमें ले लिया। अब आप लोगों ने क्या करना है कि इसके अंदर चिल्ड दूध ऐड करना है। और ये देखिए, ये वही कॉफ़ी जो है ना वो हम लोगों ने जो बीट करके रखी हुई थी, तो इसकी कंसिस्टेंसी पे आप लोगों ने ध्यान देना है। तो ये सारी हम लोग इसके अंदर ऐड कर देंगे। मैंने यहाँ पे 1 गिलास के करीब दूध ऐड किया है और 1 गिलास की मेजरमेंट के हिसाब से ये जो कॉफ़ी की जो है ना वो मेजरमेंट है, ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो हम लोग इसके अंदर सारी कॉफ़ी ऐड कर देंगे जो हम लोगों ने बीट करके रखी हुई है। और आप लोग देख सकते हैं कितनी क्रीमी, इतनी ज़बरदस्त इसकी कंसिस्टेंसी है और इसका टेस्ट इतना ज़बरदस्त है। अब इसको मज़ीद चिल्ड करने के लिए हम लोग इसके अंदर आइस क्यूब्स का यूज़ करेंगे। 5 से 6 आप लोग आइस क्यूब्स इसके अंदर ऐड कर दें इजीली। दूध सही चिल्ड होना चाहिए कि जितनी ज़्यादा ठंडी होगी उतनी ही ज़्यादा ये टेस्टी लगेगी। और ये देखिए गाइस, हमारी कोल्ड कॉफ़ी बन के तैयार है। तो बहुत मज़ेदार रेसिपी है, आप लोगों ने इसको लाजमी ट्राई करना है। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की रेसिपी आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरीके से मज़ीद अच्छी और यमी वीडियोस देखने के लिए चलती हूँ। दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह ताला फिर मैं आप लोगों के साथ मिलूँगी एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।